जरा इसे ध्यान से देखिए। वाटर ड्रॉपलेट्स के स्फीरिकल शेप के पीछे रिस्पॉन्सिबल होता है सरफेस टेंशन, और यहाँ पे इस वाटर का सरफेस टेंशन इन ड्रॉपलेट्स को आसानी से मर्ज होने से रोकता है। मतलब कि ड्रॉपलेट्स एक बार में वाटर से मर्ज नहीं होते, ये अपने एनर्जी का यूज करके स्मॉल ड्रॉपलेट्स में एक्सपैंड होते हैं। और अगर आप यहाँ एक चीज गौर करो तो सेकंड ड्रॉपलेट के बाद सारे स्मॉल ड्रॉपलेट्स की बाउंसिंग ऊंची होती जा रही है। ये इसलिए हो रहा क्योंकि जो ड्रॉप गिरा वो ज्यादा हेवियर था उस बाउंस्ड स्मॉल लाइट ड्रॉपलेट से, और इसीलिए जो एनर्जी बाउंस करने के लिए उस हेवी ड्रॉपलेट्स को लगनी थी वो एनर्जी लाइट वेट ड्रॉपलेट पर लगी, और इसीलिए जैसे जैसे ड्रॉप छोटा हो रहा है उसकी हाइट बढ़ती जा रही है।